order your bike, please contact with Waseem Motors. Check description for more information. अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक विद अनदर एक्साइटिंग वीडियो गाइस। सबसे पहले तो आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो और उसके साथ आप लोगों के लिए रमज़ान का गिफ्ट लेकर आ गया हूँ। पाकिस्तान में आपकी दुआओं से सबसे पहले YBR 2021 मॉडल का रिव्यू आज इस चैनल पर आपको मिलेगा। गाइस मैंने दोनों कलर्स, इसका जो रेड कलर है और ब्लैक कलर है, दोनों मेंशन किए हैं और दोनों कलर्स आपको वीडियो में देखने को मिलेंगे। आप रेड कलर भी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह का लॉन्च किया गया है, कैसे ग्राफिक्स ऐड किए गए हैं। ब्लैक कलर में भी देख सकते हैं क्या चेंजेस आई हैं, सब बताऊंगा। प्राइस क्या है, लेटेस्ट प्राइस के बारे में बात करेंगे और ग्राफिक्स के अलावा और क्या चेंज किया गया है वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कहीं से भी मिस मत कीजिएगा। रेड में आपने बाइक देख ली, अब आपको ब्लैक के ग्राफिक्स भी दिखा देता हूँ। तो ब्लैक में भी काफ़ी शाइनी से ग्राफिक्स रखे गए हैं, बहुत ही डिसेंट से ग्राफिक्स हैं, बहुत ही प्यारे ग्राफिक्स हैं यार। पर्सनली मुझे इस दफ़ा जो है यामाहा के YBR ने खुश कर दिया है। बहुत अमेजिंग यहाँ पर ग्राफिक्स लॉन्च किए गए हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि आपके लिए बेस्ट और सबसे पहले रिव्यू लेकर आऊँ। तो गाइस सबसे पहले शुरू कर लेते हैं यहाँ पर रेड कलर से। तो रेड कलर बहुत ही अमेजिंग बनाया गया और इसके ग्राफिक्स बहुत शानदार बनाए गए हैं। मैं आपको क्लोज करके दिखा देता हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्यूल टैंक पर भी ग्राफिक्स को ऐड किया गया है, जिसमें वाइट कलर का कम्बिनेशन YBR का है और ब्लैक कलर 1 to 5 लिखा हुआ है। उसके साथ साथ यहाँ पर वाइट, ब्लैक और रेड 3 कम्बिनेशन हमें देखने को मिलते हैं इसके फ्यूल टैंक के ऊपर। और नीचे आपको जो टापे हैं उस पर भी वाइट, ब्लैक और रेड कलर अवेलेबल हैं। तो बहुत ही अमेजिंग से यार ग्राफिक्स लॉन्च किए हैं, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आए। आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको रेड कलर के ग्राफिक्स कैसे लगे हैं। बात करें मीटर साइड की, तो मीटर साइड भी काफ़ी अमेजिंग बनाया गया है। इसमें काफ़ी कलर्स, 2 से 3 कलर्स सिंप्लिसिटी ऐड किए गए हैं, यानी कि ज़्यादा कोई अनोइंग कलर्स ऐड नहीं किए गए। उसके साथ साथ आपको एक साइड पे जो है वो स्पीडोमीटर अवेलेबल है। उसके साथ साथ मिड के अंदर अगर बात करें तो मिड में हमें यहाँ पर फ्यूल गेज की ऑप्शन है और एक साइड के ऊपर हमें जो है वो RPM मीटर मिल जाता है, जिसमें आपको जो है वो यहाँ पर नीचे उसके आपको गेयर्स की ऑप्शन दी गई है। उसके बाद बात करें हैंडल बार की जानिब, एक साइड पे आपको जो है हाई बीम, लो बीम की ऑप्शन है, इंडिकेटर्स हैं, उसके नीचे हॉर्न मिल जाता है। और राइट साइड की जानिब आएंगे तो आपको अपना प्यारा दुलारा सा सेल्फ स्टार्ट का बटन भी दिया गया है। तो भाई अमेजिंग है, बहुत प्यारी लुक निकाली है इस दफ़ा, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आई है। आप लोगों को इस दफ़ा के ग्राफिक्स कैसे लगे हैं, स्पेशली फर्स्टली रेड के बताएं, इंशाल्लाह आगे आपको ब्लैक के दिखाते हैं। और ब्लू कलर का यार मैं कोशिश करूँगा इंशाल्लाह जल्दी ब्लू कलर के भी ग्राफिक्स आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। उसका 360 रिव्यू बनाएंगे ताकि आप ब्लू कलर में भी देख सकें इसके ग्राफिक्स कैसे लॉन्च किए गए हैं। अब बात कर लेते हैं थोड़ी बैक साइड से, आपको दिखा देता हूँ कि बैक साइड से ये बाइक कैसी है। तो बैक साइड से एज सच कोई चेंज नहीं है, वही आपको यहाँ पर बैक की लाइट मिल जाती है और उसके नीचे जो है आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। गाइस काफ़ी डिसेंट सा है कि इसमें चेंज तो नहीं आया, लेकिन काफ़ी अमेजिंग सा डिज़ाइन है। बात करें इसके ओवरऑल डिज़ाइन की, तो आप जानते हैं कि ये स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करता है। तो जो भी लोग यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर स्पोर्टी लुक बाइक लेना चाहते हैं तो वो इसको प्रेफर कर सकते हैं। एक अच्छा सा एक्सपीरियंस देती है आपको, स्पोर्टी लुक भी मिल जाती है आपको इस बाइक में। तो काफ़ी आपको एक डिसेंट सी क्वालिटी के साथ डिसेंट एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड करती है। अब थोड़ा मूव करते हैं यहाँ पर ब्लैक की जानिब और आपको ब्लैक के ग्राफिक्स चेकआउट करवा देता हूँ। तो ब्लैक के ग्राफिक्स भी आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। ब्लैक के ग्राफिक्स में भी कोई कमी नहीं की गई, बहुत अमेजिंग ग्राफिक्स यार यहाँ पर बनाए गए हैं। ब्लैक का कम्बिनेशन जो कलर्स रखे गए हैं वो भी बहुत ही अच्छे रखे गए हैं। यहाँ पर जो इस दफ़ा के कलर कम्बिनेशन सेलेक्ट किए गए हैं, मुझे लगता है कि यार बहुत ही बेहतरीन कोई बंदे ने सेलेक्ट किए हैं, इसीलिए काफ़ी आई कैचिंग से भी और काफ़ी अट्रैक्टिव है। अगर आप लाइव देखेंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएंगे। यहाँ पर जो है वो ब्लैक कलर के अंदर येलो की पट्टी ऐड की गई है, उसके साथ वाइट का कम्बिनेशन मिल जाता है, हमें ब्लैक भी कम्बिनेशन अवेलेबल है। सो गाइस आप लोगों को यहाँ पर क्लोज करके ग्राफिक्स दिखा देता हूँ ब्लैक कलर में, ताकि आप लोगों को ब्लैक के भी क्लियर हो जाएँ और ताकि आप लोगों के लिए डिसीजन करना आसान हो कि आप कौन से कलर्स की तरफ मूव करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी गोल्डिश पट्टी दी गई है, जिसमें आपको YBR थोड़ा
गोल्डिश या येलो सा आप कह सकते हैं, और 1 to 5 ब्लैक और येलो के कम्बिनेशन के साथ है। उसके नीचे वाइट और येलो की पट्टी दी गई है, और यहाँ पर टापे साइड पे भी देख सकते हैं यामाहा वाइट कलर में है, और नीचे 2 पट्टियाँ ऐड की गई हैं येलो और वाइट की। तो मेरे ख्याल में बहुत ही अमेजिंग है। मेरा पर्सनल जो फेवरेट जो है वो रेड है। बाकी आप लोग कमेंट में बता सकते हैं कि आपको ज़्यादा बेटर कौन सा लगा। आप थोड़ा सा मूव कर लेते हैं यहाँ पर दीगर स्पेक्स की जानिब कि इसमें मज़ीद हमें क्या क्या स्पेक्स मिलते हैं या कोई और चेंज किया गया है या नहीं, ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और फाइनली फिर हम प्राइस की तरफ मूव करेंगे, और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि अगली किसी वीडियो में आप लोगों के लिए इसका साउंड टेस्ट भी लेकर आऊँ। तो बात करें इसकी नॉर्मल स्पेसिफिकेशन की, तो यहाँ पर हमें जो है वो ओवरहेड कैम की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। ओवरहेड कैम की टेक्नोलॉजी विद बैलेंसर शिफ्ट के साथ आती है, तो आप जानते हैं कि वाइब्रेशंस काफ़ी हद तक कंट्रोल रहती है इस बाइक में, और यही वजह है कि यामाहा की बाइक्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है, क्योंकि इसमें वाइब्रेशन काफ़ी हद तक रिड्यूस रहती है एज़ कम्पेयर टू अगर हम होंडा की किसी बाइक के बारे में बात करें। यहाँ पर यह हमें स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करती है, और उसके साथ साथ अगर हम बात करें बोर एंड स्टोक की, तो बोर हमें मिलता है 54 का, और स्टोक भी हमें सेम ही 54 का अवेलेबल है। यहाँ पे मज़ीद हम बात करें कि 10/0/1 की कंप्रेशन रेशियो है इस बाइक में। इलेक्ट्रिक भी स्टार्ट भी है, सेल्फ स्टार्ट ऑप्शन भी अवेलेबल है, 5 स्पीड ट्रांसमिशन मिल जाती है। व्हील बेस इसकी काफ़ी अच्छी है, 1285 की व्हील बेस है। उसके साथ साथ जो है ना डिज़ाइन बहुत अच्छा है। जो इसका फ्यूल टैंक है वो 13 लीटर का फ्यूल टैंक है, जो काफ़ी डिसेंट सा है। लॉन्ग रोड पे आपको इश्यूज़ नहीं आते। ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छी है, और फ्रंट पे आपको अलाई रिम्स मिल जाते हैं, और रेयर साइड पे भी अलाई रिम मिलते हैं जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लगाए गए हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको फ्रंट पे डिस्क ब्रेक भी अवेलेबल है। गाइज आपको यहाँ पर मेंशन करता जाऊँ कि ये जो डिस्क ब्रेक है ये डुअल पिस्टन की नहीं है, बल्कि सिंगल पिस्टन की डिस्क ब्रेक लगाई गई है, लेकिन क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छी है। इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर रहती है, ब्रेकिंग में कोई इशू नहीं आता। हाँ ये है कि अगर आप इसमें दोनों ब्रेक्स एक ही टाइम लगाएंगे तो काफ़ी बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा, लेकिन अगर आप सिंगल करके ब्रेक लगाएंगे तो थोड़े बहुत इश्यूज़ आएंगे, थोड़ा बहुत लिटिल बिट आप कह सकते हैं कि स्लिप करती है। लेकिन यह है कि डिसेंट क्वालिटी है, इतनी ज़्यादा बुरी नहीं है, बहुत ही बेहतरीन आपको यहाँ पे ब्रेकिंग मिलती है अगर आप होंडा के कंपैरिजन में देखें। और रेयर साइड पे गाइस आपको बताता जाऊँ जो रेयर साइड है वो इसके यहाँ पर डिस्क ब्रेक नहीं दी गई बल्कि ड्रम ब्रेक्स दी गई हैं। आप टायर्स की क्वालिटी चेक कर सकते हैं, मैं क्लोज करके दिखा देता हूँ। तो टायर्स भी काफ़ी अच्छे लगाए गए हैं, और यहाँ पर आपको एक फ्रेम मिल जाता है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का फ्रेम लगाया गया है। ये नहीं है कि हल्की क्वालिटी यूज़ की गई। इसकी जो फ्रंट हेडलाइट है उसमें आपको एक हेलोजन बल्ब मिल जाता है जो काफ़ी शार्प आपको लाइटिंग प्रोवाइड करने वाला है। मज़ीद बात करें गाइस यहाँ पर हमें लेंथ, विड्थ और हाइट कितनी मिलती है। लेंथ जो है वो 1975 की है, विड्थ जो है वो 745 की है, और हाइट जो है वो 775 mm की है। उसके साथ साथ यहाँ पर इसके वेट की बात करें तो 114 kg का इसका वेट है। फ्यूल टैंक मैं आपको बता चुका हूँ कि 13 लीटर का फ्यूल टैंक है। टायर्स के वाले से बात करूँ तो 2.75/18 42P का जो है फ्रंट का टायर है, और रेयर साइड का जो टायर है वो 90/19 18 जो है वो 18P का है और 41S का है। तो गाइस टायर्स भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के यहाँ पर लगाए गए हैं। आपको मोस्टली सर्विसेज के टायर ही मिलते हैं, यामाहा की बाइक लें या फिर होंडा की बाइक लें, और ये टायर काफ़ी हाई क्वालिटी के होते हैं। आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, लॉन्ग टर्म तक सर्वाइवल भी होता है इनका। अब थोड़ा परफॉर्मेंस साइड पे आ जाते हैं कि ये बाइक आपको परफॉर्मेंस में कैसी मिलेगी। सबसे पहले तो हम इसकी परफॉर्मेंस में एवरेज की बात कर लेते हैं। तो गाइस ये आपको विद इन सिटी के अंदर 40 to 42 तक एवरेज देगी। अच्छा, मोस्टली लोग कहते हैं कि यार हमें एवरेज ये नहीं मिल रही। एक तो इसमें दो इश्यूज़ आ जाते हैं। पहला इशू तो ये होता है कि आपका ड्राइविंग हैबिट डिपेंड करता है कि आप कितनी स्पीड में बाइक चला रहे हैं, और दूसरा इशू ये आ जाता है कि बाइक जैसे जैसे पुरानी होती है तो उसमें थोड़े बहुत एवरेज के इशू आते हैं, एवरेज डाउन हो जाती है। ये एक्सपीरियंस देखने में आया है, तो इस वजह से भी थोड़ी सी एवरेज समटाइम्स कम मिलती है। इसकी जो नॉर्मल एवरेज है वो 40 to 42 रहती है सिटी के अंदर, और आउट ऑफ द सिटी जो है आपको ज़्यादा भी मिल जाती है, कम भी मिल जाती है। मैं वही कहूँगा कि राइडर पर डिपेंड करता है। तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं 40 to 45 के दरमियान जो है इसकी एवरेज रहती है। अब बात करें लॉन्ग रूट पे ये कैसी बाइक रहती है, तो लॉन्ग रूट पे काफ़ी कंफर्टेबल ये बाइक रहती है। अगर आप लॉन्ग रूट पे इसको सफ़र करते हैं, एक तो वाइब्रेशन नहीं होती, उसके साथ साथ सीट्स इसकी काफ़ी कंफर्टेबल हैं, आप जल्द थकेंगे नहीं, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देगी। टॉप स्पीड की बात करें तो 115 से लेकर 118 तक टॉप स्पीड देती है। बाकी कोई जानदार बंदा होगा तो वो इसका पूरा मीटर भी मार लेगा। उसके साथ साथ बात करें यहाँ पर दीगर चीज़ों की कि यहाँ पर ये बाइक रीसेल के हवाले से कैसी है, पार्ट्स अवेलेबिलिटी कैसी है। तो रीसेल में गाइस कोई इशू नहीं है। आप अगर इसका ऐड लगाएं तो 2 या 3 दिन के अंदर बाइक सेल हो जाती है। पार्ट्स की अवेलेबिलिटी भी इजी है, लेकिन थोड़े से मैं कहूँगा कि एक्सपेंसिव पार्ट ज़रूर होते हैं, लेकिन ईजिली आपको अवेलेबल हो जाते हैं अगर आप ओरिजिनल पार्ट्स लेना चाहते हैं। अब फाइनली बात आ जाती है प्राइस की। इसकी जो इस वक्त लेटेस्ट प्राइस है वो 1,88,000 है। तो प्राइस के हिसाब से मैं यही कहूँगा कि वैल्यू फॉर मनी 100% तो नहीं है, लेकिन मैं 9 out of 10 कहूँगा कि आपको वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है। और अगर आप मुल्तान में रहते हुए इस बाइक को लेना चाहते हैं तो आपके लिए एक स्पेशल ऑफर भी है। गाइस मुल्तान में रहते हुए आपके लिए स्पेशल ऑफर ये है कि अगर आप हमारे चैनल का रेफरेंस देंगे, आप बताएंगे कि हम गुरु फॉर यू चैनल से वीडियो देख कर आए हैं जो इसको सैयद मोहम्मद रन कर रहे हैं,
तो आपको यहाँ पर शोरूम पर अनीस असलम साहब जो हैं वसीम मोटर्स पर आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट देंगे, जो प्रोबेबली जो पॉसिबल होगा वो डिस्काउंट आपको मिल जाएगा हमारे चैनल के तवस्सुल से। तो गाइस, अगर आप मुल्तान में लेना चाह रहे हैं तो आप इनके पास विज़िट कर सकते हैं। आपको क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं मिलेगा, चीज़ भी एक नंबर मिलेगी और उसके साथ साथ आपको हमारे चैनल के तवस्सुल से कुछ ना कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। सो आज की आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल मौजूद है वसीम मोटर्स की, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।